ए फोटोन ऑफ एनर्जी ई एंड फ्रीक्वेंसी न्यू हैज़ ए वेवलेंथ। एनर्जी आपको दी है, फ्रीक्वेंसी दी हुई है, आपको वेवलेंथ पूछ रहे हैं। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है, खाली फ्रीक्वेंसी से भी वेवलेंथ बता सकते हो आप। जो वेवलेंथ होती है वो सी बाई फ्रीक्वेंसी के बराबर हो सकती है। और एनर्जी के टर्म्स में भी लिखना चाहो तो एनर्जी के टर्म्स में भी लिख सकते हो आप इसको, वेवलेंथ को। ऐसा करते हैं, इसमें एच से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं, तो लैम्डा इज इक्वल टू हो जाएगा सी एच सी अपॉन एच न्यू। ये जो एच न्यू है ये क्या बन जाएगी, एनर्जी। तो एक एक्सप्रेशन ये भी हो सकता है एच सी बाई ई। ठीक है, और ये आप डायरेक्ट भी फाइंड कर सकते थे, ई इज इक्वल टू एच सी बाई लैम्डा। तो यहां से लैम्डा कितना आ जाएगा, एच सी बाई ई। तो ये भी हो सकता है। बोहर मॉडल फॉर हाइड्रोजन एटम प्रिडिक्ट्स दैट द एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा इन्वॉल्व्स। ठीक है, जो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा है उसमें क्या चीज़ें होंगी वो पूछ रहे हैं। बोहर्स मॉडल फॉर हाइड्रोजन एटम प्रिडिक्ट्स दैट द एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा इन्वॉल्व्स एसिलेटिंग इन्वॉल्व इलेक्ट्रॉन्स, डीएसिलेटिंग इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स गोइंग टू हायर काइनेटिक एनर्जी लेवल्स, इलेक्ट्रॉन्स गोइंग टू लोअर मोमेंटम लेवल्स। तो आराम से समझते हैं। ठीक है, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा अगर होगा तो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा में जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट की तरफ जा रहे होंगे, तभी एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा जो है एब्जॉर्प्शन होगा लाइट का। ठीक है, अब लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट जा रहे हैं तो एनर्जी तो बढ़ रही है, एनर्जी तो जो है आपकी बढ़ रही है। ठीक है, टोटल एनर्जी बढ़ रही है। ठीक है, अगर हम काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो लोअर एनर्जी लेवल्स में काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होती है और हायर एनर्जी लेवल्स में काइनेटिक एनर्जी कम होती है। जैसे जैसे हम हायर एनर्जी स्टेट्स में जाते जाते हैं काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ रही होती, काइनेटिक एनर्जी तो जो है वो कम हो रही होती है, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही होती है और टोटल एनर्जी बढ़ रही होती है। ठीक है, तो काइनेटिक एनर्जी जो है वो नहीं बढ़ रही है। काइनेटिक एनर्जी यहाँ से यहाँ जाएंगे तो काइनेटिक एनर्जी तो क्या कर रही होगी, डिक्रीज हो रही होगी। अगर काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो रही होगी तो उसकी वेलोसिटी या स्पीड भी डिक्रीज हो रही होगी, तो उसका मोमेंटम भी जो है वो डिक्रीज हो रहा होगा। लीनियर मोमेंटम की बात हो रही है, एंगुलर मोमेंटम की बात नहीं हो रही है। तो क्या आंसर बनेगा, इलेक्ट्रॉन गोइंग टू लोअर मोमेंटम लेवल्स। क्योंकि कुछ कहा नहीं है तो हम कौन सा मोमेंटम मानेंगे, लीनियर मोमेंटम। तो आपका आंसर बनेगा डी पार्ट, 145 का डी पार्ट। The radius of hydrogen atom in its ground state is 5.3 into 10 to the power minus 11 meter. After collision with an electron, it is found to have a radius of 21.2 into 10 to the power minus 11 meter. ठीक है, तो रेडियस देखो ग्राउंड स्टेट से 4 गुना हो गई। अगर ग्राउंड स्टेट से 4 गुना हो गई इसका मतलब वो कौन से प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में या कौन से ऑर्बिट में होगा, तो वो सेकंड ऑर्बिट में होगा। क्यों, क्योंकि आर का फॉर्मूला होता है आर नॉट एन स्क्वायर बाई जेड। और अगर n जो है अगर दुगना होगा n, तो रेडियस कितने गुना हो जाएगी, 4 गुना। तो पहले वो ग्राउंड स्टेट में था, n इक्वल टू 1 में था, और अब रेडियस 4 गुना हो गई है तो वो कहाँ पहुंच गया होगा, n इक्वल टू 2 में पहुंच गया होगा। ठीक है, जब हम n को 1 से 2 डालेंगे तो ये रेडियस जो है वो 4 गुना हो जाएगी। ठीक है, और वही 4 गुना हो रही है, 5.3 से 21.2 हो रही है, तो अप्रोक्सीमेट या एग्जैक्टली 4 टाइम्स हो रही है। तो इसका आंसर बनेगा ए पार्ट। Light from a hydrogen discharge tube is incident on the cathode of a photoelectric cell. The work function of the cathode surface is 4.2 electron volt. In order to reduce the photocurrent to zero, the voltage of the anode relative to the cathode must be. ठीक है, अब हाइड्रोजन डिस्चार्ज ट्यूब से लाइट है। अब हाइड्रोजन डिस्चार्ज ट्यूब से अगर लाइट लोगे तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कितनी एनर्जी की लाइट हो सकती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो एनर्जी आ सकती है वो आपकी 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ सकती है, इससे ज़्यादा नहीं आ सकती। और ये कब आएगी, जब इलेक्ट्रॉन जो है वो बहुत दूर से ग्राउंड स्टेट में जंप करे तो इतनी एनर्जी का रेडिएशन निकलेगा। ये मैक्सिमम एनर्जी है, इससे ज़्यादा नहीं हो पाएगा। ठीक, अब इसमें कितनी एनर्जी जो है वो वर्क फंक्शन में खर्च हो जाएगी, तो 4.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट वर्क फंक्शन में खर्च हो जाएगी। तो जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी बचेगी इलेक्ट्रॉन के पास, फोटो इलेक्ट्रॉन के पास, वो कितनी होगी, 13.6 माइनस 4.2। तो ये आपका आ जाएगा 9.4 कि 9.8। तो यह आ जाएगा 9.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इतनी एनर्जी जो है वो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होगी। अब इस इलेक्ट्रॉन को भी रोक देना है, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाले को भी रिटार्ड करा के रोक देना है, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना लगाना पड़ेगा, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल लगाना पड़ेगा 9.4 वोल्ट का। ठीक है, अब जरा ये देखते हैं किसके रिस्पेक्ट में किसका। ठीक है, तो कैथोड और एनोड।
ठीक है। लाइट यहाँ पे गिरेगी, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे और ये एनोड पे कलेक्ट होंगे। ठीक, तो अब एनोड का पोटेंशियल कैथोड के रिस्पेक्ट में निगेटिव लगाना पड़ेगा। ठीक है, आपको बैटरी ऐसी लगानी पड़ेगी, तब जाके वो रिपल्शन लगेगा और तब जाके इलेक्ट्रॉन्स रुकेंगे। ठीक, ये कैथोड होगा और ये एनोड होगा। अब जरा देखते हैं कि किसका वोल्टेज किसके रिस्पेक्ट में पूछा, तो प्लस 9.4 आएगा कि माइनस 9.4 आएगा। ठीक है, इन ऑर्डर टू रिड्यूस द फोटो करंट टू जीरो द वोल्टेज ऑफ एनोड रिलेटिव टू कैथोड, एनोड का वोल्टेज पूछ रहे हैं कैथोड के रिस्पेक्ट में, तो वो माइनस होगा, तो माइनस 9.4 वोल्ट। ठीक है, माइनस 9.4 वोल्ट जो है वो पोटेंशियल होगा। सो योर आंसर इज बी पार्ट। इफ द मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज ऑफ प्रोटॉन एंड इलेक्ट्रॉन वर डबल इट्स प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है, चार्ज जो है वो उसका मैग्नीट्यूड डबल कर दिया हमने, प्रोटॉन के चार्ज का भी और इलेक्ट्रॉन के चार्ज का भी, एंड द एनर्जी एमिटेड इन द ट्रांजिशन n इक्वल टू 2 to n इक्वल टू 1 इन द हाइड्रोजन एटम वुड बी, एनर्जी जो एमिटेड है वो कितने टाइम्स जो है वो चेंज हो जाएगी। ठीक है, तो अब आपको जो फॉर्मूला है वो एग्जैक्ट वो वाला चाहिए जो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के टर्म्स में होता है। ठीक है, अब किसी अप्रॉक्सीमेट उससे इससे काम नहीं चलेगा। ठीक है, जो एनर्जी का फॉर्मूला हमने याद कर रखा है माइनस 13.6 जेड स्क्वायर बाई एन स्क्वायर वाला, ठीक है, अब इससे काम नहीं चलेगा क्योंकि 13.6 बहुत सारी चीज़ों के मल्टीप्लाई होकर आया था और उसमें ये देखना पड़ेगा कि ई की पावर क्या थी, क्योंकि ई को आप डबल करने जा रहे हो। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन आएगा तो ये याद तो हो नहीं पाएगा। ठीक है, तो हम पूरा बिल्कुल स्क्रैच से करेंगे इसको, कैसे कर रहे हैं वो देखते जाइए। जब इलेक्ट्रॉन घूम रहा है हाइड्रोजन एटम में, हाइड्रोजन एटम की बात चल रही है तो हाइड्रोजन एटम के लिए करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है तो सेंटर में जो चार्ज है वो प्लस ई है और जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है वो माइनस ई है। तो दो इक्वेशन बनती हैं, आर रेडियस में घूम रहा है, वी की स्पीड से घूम रहा है, एम इसका मास है, तो दो इक्वेशन बनती है। एक तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एम वी स्क्वायर अपॉन आर जो होगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन के बराबर हो जाएगा, तो के ई इंटू ई अपॉन आर का स्क्वायर, तो एक आर से एक आर कैंसिल आउट होंगे, इस आर को इधर लेके आएंगे, तो ये इक्वेशन बन गई एम वी स्क्वायर आर इज इक्वल टू के ई स्क्वायर, हाइड्रोजन के लिए इसलिए मैंने जेड नहीं डाला, इक्वेशन 1। और दूसरी इक्वेशन होती है बोहर का जो पॉस्टुलेट था कि किसी भी ऑर्बिट में उसका जो एंगुलर मोमेंटम होगा वो एन एच अपॉन 2 के बराबर होगा, तो एंगुलर मोमेंटम होता है एम वी आर इज इक्वल टू एन टाइम्स एच अपॉन 2 तो दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करेंगे तो हम v निकाल सकते हैं, तो v आ जाएगा आपका के ई स्क्वायर अपॉन एन एच और ये 2 ऊपर आ जाएगा। तो अगर ये वेलोसिटी पता लग गई तो आप यहाँ से काइनेटिक एनर्जी बता सकते हो, और काइनेटिक एनर्जी होगी हाफ एम वी स्क्वायर। तो जब आप v स्क्वायर करोगे तो ऐसा लग रहा है कि काइनेटिक एनर्जी जो है वो e⁴ के प्रोपोर्शनल आ जाएगी। तो काइनेटिक एनर्जी अगर e⁴ के प्रोपोर्शनल आएगी तो पोटेंशियल एनर्जी, टोटल एनर्जी, जो एनर्जी एमिट होगी n इक्वल टू 2 से n इक्वल टू 1 में जंप करेगा, इन सब में e⁴ का फैक्टर आएगा। और अगर आप E की जो वैल्यू है वो अगर आप डबल कर रहे हो, E जो है प्रोटॉन का भी चार्ज है, इलेक्ट्रॉन का भी चार्ज है, अगर आप उसको डबल कर रहे हो तो जो एनर्जीज लिबरेट होंगी वो सब कुछ 2⁴ के ऑर्डर में चली जाएंगी, मतलब 16 टाइम्स हो जाएंगी। तो 148 का आंसर बनेगा ए पार्ट। तो अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आएगा तो आपको बिल्कुल स्क्रैच से करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें याद करे हुए फॉर्मूले जो हैं वो ज़्यादा काम नहीं आ पाएंगे। अगला क्वेश्चन है एन इलेक्ट्रॉन बीम हैज ए काइनेटिक एनर्जी 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, फाइंड द वेवलेंथ एसोसिएटेड विद एन इलेक्ट्रॉन इन दिस बीम, और इलेक्ट्रॉन का मास और एच वगैरह सब कुछ दिया है। ठीक है, तो डी ब्रॉय वेवलेंथ आपसे पूछ रहे हैं, और डी ब्रॉय वेवलेंथ काइनेटिक एनर्जी दी है, डी ब्रॉय वेवलेंथ पूछ रहे हैं, तो वो होता है एच अपॉन एम वी मतलब पी होता है √2m_k, और काइनेटिक एनर्जी आपको दी हुई है। तो अब इसमें सारी वैल्यू डालो, आराम से सॉल्व करो, थोड़ी सी मेहनत लगेगी और आपको एक आंसर मिलेगा। इलेक्ट्रॉन के केस में अगर एनर्जी पता हो तो एक और तरीका होता है, और वो होता है 12.27 अपॉन √v, जितने वोल्टेज से उसको एस्लेट करा के वो काइनेटिक एनर्जी गेन करी होगी वो वोल्टेज, और आंसर आता है एंगस्ट्रॉम में। तो ये ज़्यादा आसान है, क्योंकि अगर 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी चाहिए तो 100 वोल्ट से एस्लेट किया होगा, और 100 वोल्ट से अगर आप एस्लेट करोगे तो यहाँ पे 100 वोल्ट डालेंगे तो अंडर रूट के बाहर 10 आ जाएगा, 10 से डिवाइड करोगे तो 1.2 आ जाएगा ये। ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा 1.22 या 1.2 एंगस्ट्रॉम। ठीक है, तो ये ज़्यादा आसान है बजाय कि इतनी बड़ी इक्वेशन को लगाने के। और ये डुअल नेचर में ये हमने फॉर्मूला लिखा है, हमने इलेक्ट्रॉन का भी लिखा था, इवन हमने प्रोटॉन का भी लिखा था, और हमने अल्फा पार्टिकल का भी लिखा था। ठीक है, तो इसका आंसर बनेगा ए पार्ट।
अगले क्वेश्चन में कह रहे हैं गैस ऑफ एटॉमिक हाइड्रोजन इज बॉम्बार्ड विद इलेक्ट्रॉन्स विद सफिशिएंट एनर्जी टू एक्साइट द हाइड्रोजन एटम टू द n=4, n=4 लेवल में पहुंचा दिया है। और कितनी एमिशंस लाइन होंगी, तो सीधा फॉर्मूला n-1/2 नंबर ऑफ एमिशन स्पेक्ट्रल लाइंस। तो ये हो जाएगा 4 × 3/2, तो ये आ जाएगी 6 लाइंस आपको मिलेंगी। बी पार्ट। When the electron jumps from a level n=4 to n=1, the momentum of recoil hydrogen, कितना मोमेंटम आएगा ये पूछ रहे हैं, ठीक है। तो पहले ये देखते हैं कि जो हाइड्रोजन एटम है जब वो n=4 से n=1 में जंप करेगा तो कितनी एनर्जी का फोटोन एमिट करेगा, और जितनी एनर्जी का फोटोन एमिट करेगा तो जो फोटोन का मोमेंटम होगा वही उस रिकॉयल हाइड्रोजन एटम का मोमेंटम होगा, क्योंकि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम तो चलेगा ही चलेगा। तो पहले एनर्जी निकालते हैं या वेवलेंथ निकालते हैं। तो वेवलेंथ जो आएगी वो आ जाएगी r टाइम्स 1/1 का स्क्वायर माइनस 1/4 का स्क्वायर, ये वेवलेंथ आ जाएगी। मोमेंटम कैसे निकालेंगे, मोमेंटम निकालना बहुत आसान है, मोमेंटम होगा h/λ, ठीक है। तो ये आ जाएगा r × h, और 1 - 1/16 करेंगे तो 15/16 आ जाएगा। तो ये मोमेंटम होगा फोटोन का, और यही मोमेंटम होगा रिकॉइलिंग हाइड्रोजन एटम का, ठीक है। तो आप सारी वैल्यू डालो, आराम से सॉल्व करो, आपको आंसर मिलेगा इसमें। ये हाइड्रोजन लाइक एटम हैज ए ग्राउंड स्टेट की बाइंडिंग एनर्जी इतनी दी है। वैसे हमें पता है ग्राउंड स्टेट की जो बाइंडिंग एनर्जी होती है वो होती है +13.6 × z², ये होती है बाइंडिंग एनर्जी। क्यों, क्योंकि n की वैल्यू तो 1 है, तो ये है बाइंडिंग एनर्जी। और ये बाइंडिंग एनर्जी जो दी है वो आपको दी है 122.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो यहाँ से हम ये बता सकते हैं कि वो कौन सा एटम होगा, ठीक है। तो z² जो आपका आ जाएगा वो आपका आ जाएगा 122.4 डिवाइडेड बाई 13.6, सो इट इज़ 9, z² 9 आ गया आपका। तो z कितना आ जाएगा 3, इसका मतलब क्या होगा, वो होगा लिथियम, z उसका 3 होगा। तो चेक करते हैं, रॉन्ग स्टेटमेंट पूछ रहे हैं, चेक करते हैं जरा। पहला तो सही है भाई, एटॉमिक नंबर 3 बताया, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ऑफ 90 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कैन एक्साइट इट टू ए हायर एनर्जी स्टेट, जरा देखते हैं 90 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कुछ काम हो सकता है कि नहीं, ठीक है। अगर हम n=1 से n=2 में जंप करने की भी बात करें तो कितनी एनर्जी लग जाएगी, तो वो जो एनर्जी लगेगी वो लग जाएगी 13.6 z², z² आपका 9 है, 1/1 का स्क्वायर माइनस 1/2 का स्क्वायर। तो जरा देखते हैं ये कितना आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा 13.6 × 9 × 3/4, 13.6 × 9 × 3 डिवाइडेड बाई 4। तो ये 91.8 आ रही है, ये जो एनर्जी आ रही है आपकी वो 91.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ रही है। तो भाई ऐसा है कि 90 में तो काम चलेगा नहीं, 91.8 चाहिए पहली ही एनर्जी स्टेट के लिए, मतलब 1 से 2 में जाने के लिए चाहिए जो, वो आपकी 91.8 चाहिए। तो ये गलत हो गया, तो यही आंसर बनेगा इसका, बी पार्ट इसका आंसर बनेगा। बाकी सी और डी भी देख लेते हैं। सी में कह रहे हैं कि 80 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कैन नॉट एक्साइटेड टू ए हायर एनर्जी स्टेट, बिल्कुल सही कह रहे हैं, 80 में बात नहीं बनेगी। एन इलेक्ट्रॉन ऑफ 8.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंड ए फोटोन ऑफ 91.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आर एमिटेड व्हेन 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इलेक्ट्रॉन इंटरेक्ट विद इट, ठीक है। ये मुझे खुद नहीं समझ में आया क्या मतलब हुआ इसका। एन इलेक्ट्रॉन ऑफ 8.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंड ए फोटोन ऑफ 91.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आर एमिटेड व्हेन ए 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इलेक्ट्रॉन इंटरेक्ट्स विद इट, ठीक है। ये मुझे खुद क्लियर नहीं होगा कि क्या मतलब हुआ, ठीक है। तो गलत हमें पता लग गया, इसका गलत जो आंसर होगा वो क्या होगा, बी पार्ट आंसर इसका गलत बनेगा। अकॉर्डिंग टू बोहर्स थ्योरी फॉर हाइड्रोजन लाइक एटम ऑफ एटॉमिक नंबर z, रेडियस जो है वो किसके प्रोपोर्शनल है, तो रेडियस का जो फॉर्मूला होता है r, वो होता है n²/z के प्रोपोर्शनल। तो z² के तो है नहीं, ना डायरेक्टली है ना इन्वर्सली है, तो पहले दोनों तो गलत हो गए आपके। बाइंडिंग एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है, तो बाइंडिंग एनर्जी जो होती है मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ, वो होती है 13.6 z²/n², ये बाइंडिंग एनर्जी होती है। तो बाइंडिंग एनर्जी z² के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सो योर आंसर इज डी पार्ट। इफ द वेवलेंथ ऑफ फर्स्ट लाइन ऑफ बाउमर सीरीज ऑफ हाइड्रोजन इज, पहली लाइन बाउमर सीरीज की पहली लाइन, तो पहली लाइन बाउमर सीरीज की कहाँ होती है, n=3 से जब n=2 में जंप कराते हैं, तो ये पहली लाइन है बाउमर सीरीज की, ठीक। और उसकी वैल्यू दी है, वैल्यू निकाल लेते हैं। तो 1/λ जो है वो हो जाएगा r 1/2 का स्क्वायर यानी 1/4 माइनस 1/3 का स्क्वायर 9, सो इट इज़ 5r/36।
तो लैम्डा कितना आ जाएगा, लैम्डा आ जाएगा 36/5R, और इसकी वैल्यू आपको दी हुई है, कितनी है ये है 6561 एंगस्ट्रॉम। ठीक, अब सेकंड लाइन के बारे में पूछ रहे हैं, सेकंड लाइन की क्या सिचुएशन है। तो सेकंड लाइन निकालते हैं जरा, 1/λ डैश, तो वो हो जाएगा R टाइम, सेकंड लाइन कब होगी, जब 4 से 2 में कूदेगा, 4 से 2 में, तो 1/4 माइनस 1/16, तो एलसीएम कितना आ जाएगा 16, 16 माइनस 4 हो जाएगा 12, तो 12R/16, और 4 से कैंसिल कर लेते हैं, तो ये 3R/4 आ गया। ओके, गड़बड़ कर दिया मैंने यहाँ, 16 जब एलसीएम आ जाएगा तो 4 माइनस 1 3R/16 बनेगा ये। तो यहाँ से लैम्डा डैश जो आ रहा है वो 16/3R आ रहा है, और हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो अगर मैं R की वैल्यू आपसे पूछूं, R 1/R कितना हो जाएगा, 1/R, तो 1/R 16/3 तो रहेगा ही रहेगा मेरा, 1/R कितना होगा, तो 1/R हो जाएगा 6561 × 5/36, ये बनेगा। अब जरा ये चेक करते हैं ये कितना आने वाला है। ठीक है, कैलकुलेट तो करना ही पड़ेगा। तो ये आंसर जो आ रहा है वो 4860 आ रहा है, मतलब आराम से कैलकुलेट हो जा रहा है ये, और ये आपका आ रहा है 4860 एंगस्ट्रॉम। तो इक्वेशन तो वही चल रही है आपकी, 1/λ इज टू R टाइम्स 1/n1 का स्क्वायर माइनस 1/n2 का स्क्वायर, लेकिन यह है कि वैल्यूज डाल के और थोड़ा सा सॉल्व करना है, तब आपको आंसर मिलेगा। तो आंसर क्या बनेगा इसका, बी पार्ट। इफ द वेवलेंथ ऑफ द फर्स्ट लाइन ऑफ लाइमन सीरीज, पहली लाइन की वेवलेंथ दी है, तो शॉर्टेस्ट वेवलेंथ पूछ रहे हैं बामर सीरीज की। ठीक है, ये भी वैसी सिचुएशन है, पहली लाइन लाइमन सीरीज की मतलब क्या है, n = 2 से n = 1 में, ये पहली लाइन है, और उसकी वेवलेंथ आपको दी हुई है, तो 1/λ, लैम्डा में लिख देता हूँ 1215 एंगस्ट्रॉम, इज इक्वल टू R टाइम्स 1/1 का स्क्वायर माइनस 1/2 का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा आपका 1/1 का स्क्वायर माइनस 1/2 का स्क्वायर, तो 1 माइनस 1/4 तो 3/4 हो जाएगा। ठीक, तो ये आ जाएगा 3/4R जो है वो 1 बाई इतने एंगस्ट्रॉम के बराबर होगी, इक्वेशन 1। अब शॉर्टेस्ट वेवलेंथ पूछ रहे हैं, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ पूछ रहे हैं बामर सीरीज की, तो बामर सीरीज की शॉर्टेस्ट वेवलेंथ का मतलब हुआ हाईएस्ट एनर्जी, और हाईएस्ट एनर्जी का मतलब n = इन्फिनिटी से जंप करेगा वो, कहाँ, n = 2 में। ठीक है, ये है शॉर्टेस्ट वेवलेंथ। निकालते हैं कितना आएगा, 1/λ इज इक्वल टू R टाइम्स, तो 1/2 का स्क्वायर 1/4 माइनस 1/∞, तो वो तो 0 ही हो जाएगा, तो ये R/4 हो जाएगा। अब R/4 अगर हम निकालना चाहें तो डायरेक्ट निकाल सकते हैं, R/4 कितना हो जाएगा, तो 1/λ इज इक्वल टू R/4 अगर हम निकालेंगे यहाँ से, तो यहाँ 3 से जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा इधर आके, तो ये आ जाएगा 1/1215 × 3, ये आ जाएगा। तो लैम्डा कितना आ जाएगा, तो 3 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 3645, तो आपका जो आंसर बनेगा वो बनेगा डी पार्ट। एक ही फॉर्मूला है, उसी को घुमा फिरा के हम लगातार यूज कर रहे हैं। द साइज, एटम का साइज किस ऑर्डर में होता है, तो एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में होता है एटम का साइज। एक नैनोमीटर भी जा सकता है, अगर भारी बड़ा एटम है तो 1 नैनोमीटर भी जा सकता है। ठीक है, तो ये दोनों आंसर बहुत क्लोज हुए, 156 के ए और सी आंसर बहुत ही क्लोज हुए। तो जनरली हम जो है वो एंगस्ट्रॉम ही मानते हैं, तो आप ए पार्ट ही टिक करना है इसमें भी। ठीक है, इसमें जो है वो ए पार्ट ही टिक करना। ठीक है, एक एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर का होता है। इन इलेक्ट्रॉन इज मूविंग, इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी आपको दी है और इसकी डी ब्रॉय वेवलेंथ पूछ रहे हैं, तो बहुत ही आसान है, वेलोसिटी दे रखी है तो वेवलेंथ निकालनी है, तो लैम्डा इज इक्वल टू h/mv, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, सारी वैल्यूज डालो और आपको एक आंसर मिलेगा। दूसरे में कह रहे हैं द वेलोसिटी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इन द ग्राउंड स्टेट ऑफ हाइड्रोजन एटम। ठीक है, तो हाइड्रोजन एटम में जो वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है वो होता है 2.2 × 10⁶ और z/n, ये होता है फॉर्मूला। तो हाइड्रोजन एटम का ग्राउंड स्टेट है, तो z की वैल्यू भी 1 है, n की वैल्यू भी 1, तो ये कितना आ जाएगा, ये 2.2 × 10⁶ आ जाएगा, तो अप्रोक्सीमेट इसको 2 × 10⁶ कह सकते हैं, बी पार्ट।
एवरी सीरीज ऑफ हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम हैज़ एन अपर एंड लोअर लिमिट इन इट्स वेवलेंथ, ठीक है। द स्पेक्ट्रल लाइन विच हैज़ एन अपर लिमिट ऑफ वेवलेंथ, अपर लिमिट कितनी है ये पूछ रहे हैं, वेवलेंथ की अपर लिमिट यानी मैक्सिमम वेवलेंथ, ये पूछ रहे हैं। तो थोड़ा सोचते हैं कि ये जो वेवलेंथ है, ये देखो ये वेवलेंथ विजिबल रीजन में तो है नहीं, 18,872 एंगस्ट्रॉम है, 18,872 एंगस्ट्रॉम, न ये विजिबल में है, और विजिबल से कम होती तो वो अल्ट्रावायलेट होती, तो अल्ट्रावायलेट लाइमन सीरीज है तो वो होगी नहीं, बामर सीरीज विजिबल में है तो बामर सीरीज होगी नहीं, तो अब बची कौन सी, अब बची या तो पार्शियल सीरीज होगी या पीफंड सीरीज होगी, ठीक है। तो इसमें हमें फिर कैलकुलेट करना पड़ेगा, और कोई तरीका नहीं है, दोनों में चेक करना पड़ेगा, दोनों की अपर लिमिट निकालनी पड़ेगी। तो अपर लिमिट आप ऐसा करो कि मैक्सिमम वेवलेंथ पार्शियल सीरीज की निकालो और मैक्सिमम वेवलेंथ पीफंड सीरीज की निकालो, और फिर आप मैच करो कि जो भी आंसर होगा वो आपको मैच करेगा। मैक्सिमम वेवलेंथ के लिए जैसे पार्शियल सीरीज है, लाइमन बामर पार्शियल, पार्शियल का मतलब किसी भी हायर से n=3 में आता है, तो वेवलेंथ अगर मैक्सिमम चाहिए तो एनर्जी मिनिमम चाहिए, और एनर्जी मिनिमम का मतलब n=4 से 3 में जंप कराओ और देखो कितनी वेवलेंथ आ रही है। और पीफंड सीरीज में n=5 में जंप करता है वो, तो मैक्सिमम वेवलेंथ चाहिए तो n=6 से n=5 में जंप कराओ, फिर देखो क्या वेवलेंथ आ रही है। तो इन दोनों को चेक करना पड़ेगा, तभी आपको आंसर मिलेगा। एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द n=10 स्टेट ऑफ हाइड्रोजन एटम, n=10 स्टेट से निकालना है, तो पहले n=10 स्टेट में एनर्जी होगी कितनी, जरा वो भी तो निकालें। तो वो हो जाएगी -13.6, z² तो आपका 1 हो जाएगा, अपॉन n² तो 100 से डिवाइड करेंगे, तो वहाँ एनर्जी होगी -0.136 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये एनर्जी होगी। अब इसको अगर वहाँ से बाहर निकालना है तो इतनी एनर्जी देनी पड़ेगी, बट पॉजिटिव, तो आंसर क्या बनेगा आपका, सी पार्ट। अगले क्वेश्चन में कह रहे हैं विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू, द लाइमन सीरीज इज ए कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम, कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम नहीं है, कोई भी सीरीज कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम नहीं है, उसमें लाइन्स हैं, ठीक है। द पार्शियल सीरीज इज ए लाइन्स स्पेक्ट्रम इन इंफ्रारेड रीजन, ठीक है, तो वो आपको याद रखना, लाइमन जो है वो अल्ट्रावायलेट में है, वामर जो है वो आपकी विजुअल में है, बाकी तीनों इंफ्रारेड में, तो बिल्कुल सही कह रहे हैं, बी पार्ट सही है। वामर सीरीज कह रहे हैं अल्ट्रावायलेट में, गलत है। और द स्पेक्ट्रल सीरीज फॉर्मूला कैन बी ड्राइव फ्रॉम रदरफोर्ड मॉडल ऑफ हाइड्रोजन एटम, रदरफोर्ड से नहीं हो सकता, उसके लिए तो बोहर की जरूरत पड़ेगी, और ये जो हाइड्रोजन एटम है वो बोहर मॉडल ही है, ठीक है। तो बाकी सब गलत है, तो आंसर जो सही है वो है इसमें बी पार्ट। It is known that the ionization potential for hydrogen is 13.6 volt. When an electron jumps from first excited state to ground state, the emitted photon will have energy. तो ये तो हमें वैसे ही पता है, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट यानी n=2 से ग्राउंड स्टेट मतलब n=1 जंप करेगा, तो हमें ये एनर्जी डिफरेंस वैसे ही पता है, और वो कितना होता है 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो इसका आंसर बनेगा 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट।